Hi, today is fourth day of my braces journey. Right now I'm in office and I am taking a video from my office washroom. And मेरे एक कलीग का रिसेंटली शादी हुआ है. शी गॉट मैरिड एंड उसने मिठाई ऑर्डर किया था, जलेबी एंड लड्डू, विच आई हैड. लड्डू खाने में मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ, बट व्हेन आई हैड जलेबी मुझे बाइट करने में इतना प्रॉब्लम हो रहा था क्योंकि जलेबी थोड़ा सा हार्ड था. अभी भी इट्स बिन 4 days बट अभी भी मैं बाइट ठीक से नहीं कर पा रही हूँ. इट विल टेक मोर डेज टू ईट नॉर्मल फूड मे बी. तो जैसे जैसे मेरा एक्सपीरियंस रहेगा आई शेयर विथ यू. प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. बाय बाय, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो.